सिस्टम देख सकते हो आप, टच स्क्रीन यहाँ पर लगी हुई है। जैसे देख सकते हो आप, यहाँ पर वीडियो आपने प्ले करनी है तो यहाँ पर देख सकते हो आप। दोस्तों, मेरा नाम है जसपाल सिंह और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल गिल ट्रक बॉडी समाना पर। जैसे कि आप देख सकते हो, इस वक्त हम खड़े हैं कश्मीरी गाड़ी के कैबिन के अंदर और कैबिन का रिव्यू हम आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ पर देखो, बहुत ही अच्छा इस गाड़ी का कैबिन बना हुआ है। कश्मीरी कैबिन है ये। यहाँ पर आप देख सकते हो सारा एंटरटेनमेंट सिस्टम लगा हुआ है। और यहाँ पर पीछे आप देख सकते हो 3D यहाँ पर सनमाइका, डिजिटल सनमाइका यहाँ पर लगा हुआ है। हॉर्स की यहाँ पर सीनरीज लगी हुई हैं। फैन देख सकते हो आप यहाँ पर, उसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। और मोबाइल चार्जर का ऑप्शन आपको यहाँ पे साथ में रहता है। और यहाँ पर आप देखो कैबिन की पैर बादरी बनी हुई है। यहाँ पर अपना सामान वगैरह रख सकते हो। सोनी के यहाँ पे 2 स्पीकर्स लगे हुए हैं। यहाँ पर आप कोई भी राइटिंग करवा सकते हो। स्टील का ये ढक्कन वर्क हुआ है। और ऊपर देख सकते हो आप, यहाँ पर मैग्नेटिक का ये सारा काम हुआ है। और जैसे ही आप अंदर बॉक्से में चलेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा सारा सफाई का सारा काम किया हुआ है। किनारे वगैरह अच्छी तरह से यहाँ पर बनाए हुए हैं। और यहाँ पर देख सकते हो आप टोटली जो कैबिन बना हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो कोई आपको प्लास्टिक का कोई डोरी नहीं मिलेगी यहाँ पर आपको। और पेज का यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पेज का काम यहाँ पर किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो। और LED लाइट्स यहाँ पर देख सकते हो आप, लाइट्स घूम रही हैं। और ऊपर देख सकते हो आप, ये बहुत ही अच्छी तरह वाइट लाइट का यहाँ पर काम किया हुआ है। ये सारा सरमाइका है वो 3D टेक्सचर सरमाइका, 3D डिज़ाइन यहाँ पर लगे हुए हैं। और नीचे भी आपको लाइट्स का ऑप्शन मिलता है। सारा जो कंट्रोल्स रहता है वो यहाँ से कंट्रोल्स रहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो आगे इंफोर्मेंट सिस्टम देख सकते हो आप, टच स्क्रीन यहाँ पर लगी हुई है। जैसे देख सकते हो आप, यहाँ पर वीडियो आपने प्ले करनी है तो यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर आपको वीडियो और इसको आप यहाँ से लॉक कर सकते हो। और दूसरी बात आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आपको GPS भी इस गाड़ी में मिलता है इंफॉर्मेशन सिस्टम में। और पेन ड्राइव भी आप यहाँ से लगा सकते हो। 2 पेन ड्राइव्स लगाने की यहाँ पे ऑप्शन रहती है। और यहीं पर आप देख सकते हो सामान वगैरह रखने के लिए भी आपको यहाँ पर ऑप्शन रहती है। आगे देख सकते हो आप अल्लाह का यहाँ पर मंदिर बनाया हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हो आप आगे बॉक्सेस बनाए हुए हैं, 2 बॉक्सेस। और मीटर प्लेट है वो सारी लकड़ी की यहाँ पर बनाई हुई है। नट बोल्ट सिस्टम किया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो आप प्रेशर हॉर्न भी यहाँ पे आपका कंट्रोल होता है। यहाँ पर देख सकते हो आप। इस साइड में आप देख सकते हो पानी पीने के लिए यहाँ पर गिलास रखा हुआ है। और यहाँ पर कुछ और सामान रखने के लिए आपको यहाँ पर आपको सामान बॉक्स मिलेगा। और जब सीटें फिट हो जाएंगी, यहाँ पे आपको और अपना कीमती सामान आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हो, रख सकते हो। आपको आसानी रहेगी उसमें। और कट ऑफ स्विच यहाँ पर बैटरीज में कट ऑफ स्विच भी यहाँ पर सारी कंट्रोल लाइट्स यहाँ पे कंट्रोल हो जाती हैं। वाटर स्टैंड यहाँ पर आपका फिट रहता है। और हैंड ब्रेक भी आपकी वहाँ पर फिट रहती है। यहाँ पर देख सकते हो आप, लॉक में आपको डबल कुंडी लॉक, यहाँ पर लंबी चाबी वाला लॉक भी साथ में मिलेगा। ट्रेस्को लॉक्स और रेलवे लॉक आपको साथ में मिलेगा। यहाँ पर बहुत ही अच्छी इस तरह से सफाई का सारा काम हुआ गाड़ी में। यहाँ पर देख सकते हो पीछे कपड़ा वगैरह टांगने के लिए यहाँ पर कुंडी भी लगी हुई है और पाइप भी लगा हुआ है, ताकि पूरा आपको घर जैसा कैबिन बना कर दें हम। और अगर आपको इस गाड़ी की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर दबाना और साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।